तो दोस्तों आज बहुत दिनों के बाद बाहर आई हूँ, मतलब खेत की तरफ। तो देख सकते हैं आज घूमते घूमते चले हैं हम और थोड़ा सा वीडियो भी शूट किए हैं। और हमारा जो गांव है इधर का नज़ारा आप लोग कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताना। और यहाँ पे एक केले का पेड़ है तो हम दिखाएंगे। मम्मी पापा भी आए थे, काम था खेत में इसीलिए, और हम लोग घूमने आए थे। तो मेरा वीडियो देख के आप लोगों को कैसा लगता है, और मैं हर रोज़ ब्लॉग वीडियो दूंगी अब, और डेली आप लोग देखिएगा। तो हम लोग কোথায় যাবে নানি বাস? দাঁড়াও এখানে দাঁড়াও, ছাড়ো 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 चलो बाप रे एकदम ऊपर ही। उधर ही था ना ना खा नाना पाया थी नाना पास